चीज चाहिए होती है ना। खेल लूं मैं तो खेल लूं बस इतनी देर को आता है गाड़ी खेल लूं बस मेरा एक बैग पूरा काजी कर और बता दूं चला गया अभी भी बैठते ही नहीं है वो, बैठते नहीं है। अब मैं जैसे उतरूंगी तो जहाँ कोई भी सामान हो उसी को अपनी रूम लगेगा मेरा मेरा रूम अच्छा निशा आलिया के लिए आलिया के तो मेरा रूम है मेरा हमारे अब अंतर इतना भारी है तुम्हारा इतना वजन से खरीदने कहाँ जा रहा है रूम में ले जा रहा हूँ मेरा रूम है मेरा नाम फैसल है, पता ही है सबको। हमारे सारे फैसले यही करें। बस हमें मालूम नहीं है, बाकी सबको पता है। हमारे फैसले यही करें सारे। मेरी वाली ये ऐसे जोड़ी ये बेटा है बेटी है हमारी? बेटी है, चलो माशाल्लाह अच्छी है। फैसल भाई बोलिएगा। फैसल भाई खूबसूरत है। नजर में रखते हैं। क्या नाम रखा है? नहीं हमारा लौंडा भी स्मार्ट है। अब 12 बजे की फिर अच्छा जी वसीम साहब बहुत अच्छा लगा। मोहसिन साहब चलिए रामू साहब मैं ये करूँ कमाल भाई को कॉल। अस्सलाम वालेकुम। अभी आपने देखा कि अब हम दुल्हन के घर पे हैं, दुल्हन के गांव में हैं और इनके सभी रिश्तेदार आए हुए हैं। हम दुल्हन को लेने के लिए आए हैं और अब सब लेकर जा रहे हैं। अभी विदाई होने वाली है 5 से 7 मिनट के अंदर। और अभी मैंने सारी वॉइसेस आपको ऐसे ही एज इट इज़ सुनाई है। सारा मतलब कोई भी एडिटिंग इस वीडियो के अंदर नहीं है, एज इट इज़ मैं अपलोड कर रही हूँ। और अभी ये जो है मैं दिखाने लगी हूँ। अभी मतलब इनके जितने भी रिश्तेदार हैं सब आए हुए हैं और सब इनको मतलब विदा कर रहे हैं कि चलें कोई नहीं, अब हम 1 हफ्ते के बाद लेने आएंगे ऐसा। तो ये सारी चीज़ें हैं और हमें निकलते निकलते मतलब 9 बज जाएंगे। और अभी इस टाइम हो रहा है 8:30 के आसपास हो रहा है। देखें रात हो गई है और निकलते निकलते वही टाइम हो गया है। सब लोग बोल रहे थे थोड़ा जल्दी जल्दी जल्दी, पर निकलते निकलते वही टाइम हो गया है रात। और ठंड की रात है, फॉग है, ऊपर से ठंडी हवा बहुत ज़्यादा चल रही है। अभी टोल आने वाला है, टोल प्लाजा। देखें ये टोल प्लाजा आ गया है। यहाँ मतलब रास्ते में 2 टोल पड़ते हैं। ये टोल प्लाजा है और एक टोल और पड़ेगा। उसके बाद हम दिल्ली में एंटर होंगे और जितना भी टाइम लगेगा देखते हैं। अभी मैं सोच रही हूँ कि अंदर की साइड हम लोग कैसे दिख रहे हैं। देखो दिखाओ सब अपने अपने चेहरे। ये पतल्लू आदि ने ये पतल्ला का आदि का कैसे लो दिखाओ, आप भी दिखाओ। आदि देखो फुप्पू क्या देख रहे हैं। अब्दुल आदि हां तो देख सारे तो काले काले आ रहे हैं। इसको वीडियो पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर किया कीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इसको बाय बाय।